नमस्कार जी। साढ़े को अज अंकल जी आए थे सरदार जी, तो इन्हों को कोई प्रॉब्लम सी, साढ़े को नसा की कोई प्रॉब्लम दिखाने आए थे, तो अपनी कोई बीमारी साढ़े ना, तो वह बीमारी के इन्होंने आराम मिले, खांसी की प्रॉब्लम सी। आप बरसूटी के नाम दसन दे बूटी का, तो अज आप दसोगे की प्रॉब्लम सी। अंकल दसो माड़ा। ये बरसूटी इस करके लिया जी भी मतलब दसण मतलब मैं इसका इस्तेमाल किया, मेरी रेशा खंघ इन्ना सी ज़्यादा ताकि वह किसी को डॉक्टर तो ठीक नहीं सी होंदा। तो फिर मैं आप सोचा भी ये एक जानवर के थल्लों एड्डी वड्डी वह जहर होंदा, जानवर जो सूने वाला होंदा, तो वह जहर एक रातों रात वो थल्ले सिट के चूस जाती है। तो फिर मैं अपने मन में विचार की भी ये जो वो उत्थे चूसदी है तो साढ़े अंदर गल गई हो कि उन्होंने कम करेगी, वो तो बाहर चूस लेंदी है, तो साढ़े अंदर गई हो की कम करूगी। वो इस करके मैं फिर लिया बूटी लिया के धो के बना के, तो फिर मैं गर्म पानी के ना उबालिया, 2 किलो पानी के पाया, तो जो किलो रह गया आधा पौना किलो ओले ला ली, ला के पत्ते कट के सुट दिते। उसके बाद फिर जो पानी से उन्होंने भुन के रख लिया। उस तो बाद फिर शाम को एक मतलब एक घुट पानी का जिदा होंगे उन्नी को पानी, कौड़ी बहुत है उस मतलब एक खंड पा लेने तक कौड़ी ना ज़्यादा लगी, तो पींदा नहीं जाना कोई भी, जो पीने पे कोई बच्चा पींदा नहीं, तो वो मैं पी लवे। तो मेरे तो 5-6 बंद ने लैके भी गए हैं, मैं क्या लै लो खा लो, वो मुफ्त ही है मेरे को, तो तुम खा लो तो तुम फायदा तो लै लो। देखा उन्होंने बंद में फायदा होगा, उन्होंने भी मैंने कहने फायदा हो गया। दसो दसो भी तुहानू रेशा कितना रहता है? मैंने रेशा छाती छां करती थी, डॉक्टर ने बिल्कुल बाल वाली, हाँ पूरी बाल वाले डॉक्टर तो मैं बस नहीं लिया, फिर जाके इसमें अपना इस्तेमाल किया था, ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ 2 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਰੇਸ਼ਾ ਖਤਮ। ਫਿਰ 2-3 ਦਿਨਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਅੰਕਲ ਜੀ ਇਹ ਭਾਵ ਆ ਵੀ ਇਹ ਖਾਂਸੀ ਨੂੰ ਜੜ ਤੋਂ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਆ। ਹਾਂ ਤੇ ਕੌੜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਲੱਗਦੀ ਆ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਜਾਏ ਡਾਕਟਰ ਤੋਂ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾੜਾ ਬੁੜਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਦਾਂ ਇਹ ਪਛਾਣ ਕਰ ਲੈਣਗੇ। ਬਰਸੂਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਛਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ, ਇਹਨੂੰ ਚਿੱਟਾ ਜਿਹਾ ਤੇ ਫੁੱਲ ਹੁੰਦਾ, ਇਦਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੱਤੇ ਦਿਖਾਓ ਅੰਕਲ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇਦਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਜੀ, ਆ ਪੱਤੇ ਆ, ਸਮੈਲ ਵੀ ਤਿੱਖੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। हाँ जी, ਸਮੈਲ ਵੀ ਤਿੱਖੀ ਆਉਂਦੀ है। जो गंदल निकलती है चिट्टे चिट्टे फुल 3-4 पीस बनते फुल, ਤੇ ਆਮ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਆ। एक पोटे तो 1.5 इंची लंबा होंगे सारे, वो 2-3 जगह चिट्टा चिट्टा होगा बूटा वाला फुल से पूरा फुल लगता, तो और फुल भी धो के बिच्चे पा के फुल्लां ਇਹ ਬਹੁਤ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸੇਵਾ ਬੜਾ ਨੁਕਤਾ ਦੱਸਿਆ। बहुत वधिया है। ਖਾਂਸੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਛਾਣ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ कोई नहीं है, थोड़ी पी के देखे पी पे बना ले अपना शरीर खराब। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ बच सकता बंदा 6-7 डॉक्टर के पास रोग नहीं है, रेशा जिले ज्यादा होगा फिर नहीं उधर टीके लंबे पाओ, टीके लाई जाते जाओ जी। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਚਲੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ। शुक्रिया जी।